नमस्कार। आज हम आप लोगों के बीच लेकर आए हैं वीएल हेमियो वीएल मिक्सचर, कफ मिक्सचर एंड एक्सपेक्ट्रेंट। हम इसके बारे में फुल डिटेल जानेंगे। कॉम्पोजिशन क्या है, कॉस्ट क्या है, इसे किस किस प्रॉब्लम में इसे यूज किया जा सकता है, ये कितने ml की आती है, ये सब सारे कुछ के बारे में जानेंगे। अगर हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं करें किए तो सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करें। कोई भी मेडिसिन को लेने के पहले एक बार नज़दीकी डॉक्टर हेम्योपैथ डॉक्टर से आप मिल सकते हैं, मुझसे मिल लीजिए, ज़्यादा अच्छा रहेगा। और हम किसी भी कंपनी का ऐड नहीं करते हैं, जो भी हमारे पास मेडिसिन आता है उस पर मैं वीडियो बनाता हूँ। सबसे पहले कॉम्पोजिशन का बात करें तो स्पाइडोस्पर्मा है, ब्रानिया है, हेडेस्टिस है, आइडियम है और इपिकाक है, जेस्टिशिया है, शेम्बुकस है, सेनेगा है। सभी मेडिसिन क्यूब फॉर्म में है और आइडियम 3x मिला हुआ है। और अल्कोहल कंटेंट से डोजेज का बात करें तो 1 टेबल स्पून फॉर 3 to 5 टाइम्स देना है। दिन में 3 to 5 टाइम्स देना है, मतलब एक बड़ी चम्मच दिन में 3 से 5 बार देना है। चिल्ड्रेन के लिए 1 टीस्पून 3 to 5 टाइम्स ए डे, मतलब एक छोटी चम्मच से दिन में 3 से 5 बार देना है। और हैज प्रिस्क्राइब बाय द फिजिशियन। कॉस्ट का बात करें तो यह 125 रुपये की आती है, 125 रुपीज़। और ml का बात करें तो यह 120 ml की आती है, 120 ml। यह वीएल हेमियो फार्मा GMP एंड ISO सर्टिफाइड कंपनी है जो मैन्युफैक्चरिंग करती है। लिखा हुआ इंडिकेशन में कफ विथ रेटिंग साउंड ऑफ मस्कुलर इन चेस्ट, reduce violent paroxysm of cough and act of expectorant, useful in this dysphonia, laryngitis, tracheitis and suffocative cough। मतलब छाती में घरघराहट वाली कफ हो, बहुत ज़्यादा कफ आ रहा हो तो उस कंडीशन में आप इसे दे सकते हैं। खांसी बहुत तेज से हो रहा हो, खांसते खांसते परेशान हो जाना, खांसते खांसते सांस लेने में भी परेशानी आने लगना, ये सब प्रॉब्लम में आप इसे दे सकते हैं। गले में सूजन, दम घुटने वाला खांसी हो कफ की वजह से, सांस भी फूलने लगना इसमें भी आप इसे दे सकते हैं। एक बार इस मेडिसिन को यूज करके आप देख सकते हैं। अगर हमारा वीडियो पसंद हो तो एक लाइक ज़रूर कर दें, और आप लोगों को कुछ पूछना हो तो कमेंट बॉक्स में जाकर आप मैसेज कर सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद। नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलते हैं।